अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कमर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कमर बर्ड्स। यही चैनल मेरा टिकटॉक पे भी है कमर बर्ड्स के नाम से और फेसबुक पेज पे भी है कमर बर्ड्स के नाम से। 16 मार्च 2025 के जाल रेट अभी आपसे शेयर करते हैं कराची लालू खेत बर्ड्स मार्केट्स के। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। बजरी पट्टे का जो रेट है वो 500 रुपये, बजरी बड़े का जो रेट है वो 600 रुपये। फिंच बड़े की ख़रीदारी होगी 600 से 700 रुपये के दरमियान। इसी तरह कॉमन डफ़ की ख़रीदारी होगी 250 रुपये में और रेड डफ़ की ख़रीदारी होगी 300 रुपये में। फिशर बड़े की ख़रीदारी होगी 1000 रुपये में। ब्लू पसनाडा बड़े की ख़रीदारी होगी 1000 रुपये में। लोटिनो बड़े की ख़रीदारी होगी 1500 रुपये में। कलर लवर्ड बड़े की ख़रीदारी होगी 1500 रुपये में। इसके अलावा एल्बाइनो ब्लैक आइस बड़े की ख़रीदारी होगी 1300 रुपये में और पारब्लू बड़े की ख़रीदारी होगी 1200 रुपये में। इसके अलावा होगोरोमो अगर अच्छे फ्लावर में, ट्रिपल फ्लावर में, तो 2000 से 2500 रुपये के दरमियान ख़रीदारी होगी। इसी तरह ऑरेंज ब्रेस्टेड फिंच अगर है तो उसका भी रेट है 1300 रुपये के हिसाब से ख़रीदारी होगी पेयर। कोकटाइल की तरफ आ जाएँ तो क्रीम कोकटाइल बड़े की ख़रीदारी होगी 3800 रुपये में, पट्टे की ख़रीदारी होगी 2400 रुपये में। इसी तरह पल कोकटाइल बड़े की ख़रीदारी होगी 2800 रुपये में, पट्टे की ख़रीदारी होगी 2200 रुपये में। ग्रे कोकटाइल बड़े की ख़रीदारी होगी 2200 रुपये में, ग्रे कोकटाइल पट्टे की ख़रीदारी होगी 1500 रुपये में। जावा की तरफ आ जाएँ तो फ़ॉन जावा बड़े की ख़रीदारी होगी 5000 रुपये में, ग्रे जावा बड़े की ख़रीदारी होगी 800 रुपये में। इसी तरह वाइट और सिल्वर जावा ख़रीदारी होगी 1400 रुपये के हिसाब से। फ़िलहाल यही ऑर्डर था। इसके अलावा अगर कोई ऑर्डर होगा तो सुबह लाजमी अपडेट करेंगे। चैनल अगर अच्छा लगे तो लाजमी लाइक सब्सक्राइब करिएगा। मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।